तुमने कभी नोटिस किया है कि ऑलमोस्ट हर जगह, क्लास हो, ऑफिस हो या कोई ग्रुप, द लाउडेस्ट पर्सन ऑटोमेटिकली लुक्स द मोस्ट कॉन्फिडेंट। अब जैसे व्हाट्सएप ग्रुप्स ही ले लो, कुछ लोग होते हैं जो हर मैसेज का रिप्लाई करते हैं, वॉइस नोट्स भेजना, ओपिनियंस देना, फुल प्रेजेंस। और वहीं कुछ लोग बस देखते रहते हैं, ज़्यादा बोलते नहीं। दे आर मोस्टली क्वाइट। एंड यू नो व्हाट्स द फनी पार्ट है, जब एक्चुअली काम करना होता है ना, चाहे प्लानिंग हो या कुछ फिगर आउट करना हो या फिर रिस्पॉन्सिबिलिटी ही क्यों ना लेनी हो, अक्सर वही लोग आगे आते हैं जो ग्रुप में सबसे कम बोले होते हैं। बट स्टिल अटेंशन मोस्टली लाउड लोगों को ही मिलता है। And that's when you realize being low key doesn't mean you lack confidence. It often just means you don't feel the need to perform it. हर जगह अपनी presence prove करना सबका nature में नहीं होता है. In a world that rewards noise, being low key is not a weakness anymore. It's just a different way of showing up, quietly but with clarity.